गुड मॉर्निंग। वाह, ये क्या इतनी सारी टॉयज। वाह, ये देखो कितनी सारी टॉयज है। ये सब क्या है, इतनी सारी टॉयज। ये देखो ये क्या है, ये तो घोड़ा है। ये देखो ये कैसे चलता है। वाह, टिक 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 टिक, ये देखो कैसे चलता है। अभी और देखते हैं हमारे पास क्या है। ये क्या है, वाह ये क्या, डाइट ट्रैक्टर। वाह, इससे पहले हम और देखते हैं क्या है। ये देखो कितना अच्छा लग रहा है। ये क्या है, सुपर कार। वाह, इसको भी हम उतारते हैं नीचे और इसको चलाते हैं। वाह, ये देखो कितना अच्छा है। अभी हम देखते हैं और क्या बचा है हमारे पास। ये देखो ये क्या, ये तो ट्रैक्टर है। वाह, कितना अच्छा लग रहा है। ये देखो कैसा चलता है। वाह, ये देखो कितना अच्छा चल रहा है। अभी और देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, ये क्या, ये तो सुपर कार ऑडी। वाह, ये क्या, कितना अच्छा लग रहा है। और कितनी लंबी है कार, ये तो बहुत ही लंबी कार है। वाह, कितना अच्छा दिखता है। इसका लुक देखो, पीछे का लुक देखो, नंबर प्लेट भी लगा है। वाह, ये देखो कितना अच्छा लग रहा है। और देखते हैं क्या है। ये क्या, ये तो, वाह ये देखो, ये तो सुपर बाइक है एक। वाह, ये देखो ये कितना अच्छा लग दिख रहा है। वाह, इसको भी हम यहाँ यहाँ लाकर खड़ी कर देते हैं। अभी स्टॉप कर दिए इसको भी हम। और देखते हैं हमारे पास क्या है, एक और सुपर कार। वाह, ये देखो ब्लू सुपर कार, और कितना अच्छा लग रहा है। अभी हम और देखते हैं हमारे पास क्या है। ये देखते हैं। वाह, ये देखो कितना अच्छा लग रहा है। ये क्या है, इसको भी स्पोर्ट्स कार, इसका भी नाम है। और ये देखो कितना अच्छा, इसका कलर ग्रीन ग्रीन, देखो कितना अच्छा दिख रहा है। वाह, अभी और देखते हैं हमारे पास क्या है। वाह, ये क्या, ये तो सुपर कार, एक और सुपर कार। वाह, इसको देखो कैसे चलाते हैं। इसको पीछे करके छोड़ देते हैं। ये देखो कितना अच्छा चलता है। पीछे करके छोड़ने में बहुत अच्छा चलता है। इसको भी हम यहाँ लाकर छोड़ देते हैं। ये इसके ऊपर लाकर, ये देखो यहाँ पर हम इसको स्टॉप कर दिए। वाह, ये देखो। अभी और देखते हैं हमारे पास क्या बचा है। वाह, ये देखो डंपर ट्रक। वाह, इसके ऊपर क्या है, ये तो सीएनजी ऑटो रिक्शा। वाह, अभी हम और देखते हैं। देखो ये देखो, लेकिन कितना अच्छा दिख रहा है ये देखो कितना अच्छा इसका लुक दिख रहा है। अभी देखते हैं हमारे पास और क्या बचा है, एक एक करके देखते हैं। ये क्या, ये तो ट्रैक्टर है। वाह, ये देखो कितना अच्छा ट्रैक्टर दिख रहा है। बलवान ट्रैक्टर इसका नाम है। और देखते हैं हमारे पास क्या है। ये देखो, ये एक देखो, इसका नाम स्पोर्ट्स कार, इसका भी नाम स्पोर्ट्स कार है, लेकिन इसको हम बोलेरो बुलाते हैं। ये देखो कितना अच्छा दिखता है, ग्रीन ग्रीन कलर इसका है। और देखते हैं हमारे पास क्या बचा है। ये देखो लास्ट में हमारे पास क्या बचा है। ये कितना अच्छा ट्रैक्टर है। वाह, ये देखो कितना अच्छा लग रहा है। और इसको चलाते हैं। देखो ये लाकर यहाँ स्टॉप कर दिए और ऊपर ले चलते हैं। ये देखो कितना अच्छा चल रहा है। ये देखो एक ट्रैक्टर के ऊपर रख दिए हमें। ये देखो इसको हम रख दिए ऊपर। वाह, ये देखो कितना अच्छा दिख रहा है। ये देखो और हमारे पास कितना सारा टॉयज बचा है। इधर देखो, ये पूरा टॉयज हमारा सारा देखो। ये देखो फ्रेंड, आप सबको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो आप सब।